हेलो फ्रेंड, आज मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में टीवी में नो साउंड प्रॉब्लम होने से वो कैसे ठीक करें। इस टीवी में पिक्चर ओके है लेकिन नो साउंड, कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड चलिए टीवी का पावर ऑन करके देखते हैं कैसा और क्या प्रॉब्लम हुआ है टीवी में। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं टीवी में पिक्चर ओके है लेकिन यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है। और टीवी का साउंड यहाँ पे 100 कर दिया, फिर भी यहाँ पे साउंड नहीं आ रहा है। तो यही प्रॉब्लम हुआ है टीवी में। तो चलिए देखते हैं इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है। तो फ्रेंड इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहले हमें इसका जो स्पीकर है टीवी का, यही स्पीकर को चेक करना होगा ये ठीक है क्या नहीं। तो इसको चेक करके देखते हैं। तो चलिए इसको चेक करने से पहले इसका जो स्पीकर का जो जैक है इसको ओपन करना होगा, तो हम इसको ठीक से चेक कर पाएंगे। तो इसको ओपन कर दिया। अब मैं इसको मीटर से चेक करूँगा ये ठीक है क्या नहीं। और इसके बाद हमें मीटर का रेंज यहाँ पे रखना होगा जो भी पावा जाएगा। अब हमें मीटर का पोर्ट यहाँ पे टच करना होगा स्पीकर का दोनों पॉइंट्स पर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे टच करने से मीटर से आवाज़ आ रहा है, बीप आवाज़ आ रहा है, इसका मतलब स्पीकर ठीक है, ओके। तो फिर ऐसे ही बीप आवाज़ आने से स्पीकर बिल्कुल ओके, ऐसा हर बार नहीं होता है। कभी कभी स्पीकर का कॉइल शॉर्ट हो जाता है तो हमें पता नहीं चलता मीटर से चेक करने से। तो हमें इसका चेक करने का और एक तरीका है जो 4 वोल्ट बैटरी से हमें चेक करके पता कर सकते हैं। तो ऐसे टच करने से आवाज़ आएगा ऐसे, तो आवाज़ आने से हमें पता चलेगा स्पीकर बिल्कुल ओके है। और ऐसा आवाज़ नहीं आएगा तो समझना होगा स्पीकर ख़राब होने का संभावना बहुत ज़्यादा है। तो फ्रेंड स्पीकर चेक करने का तरीका यही 2 तरीका है। ऐसे चेक करने से हमें ठीक से पता चलेगा स्पीकर ठीक है क्या नहीं। तो यहाँ पे पता चला स्पीकर ओके है, तो हमें अब टीवी सर्किट बोर्ड में चेक करना होगा ये प्रॉब्लम कहाँ से हुआ है। तो फ्रेंड इस प्रॉब्लम के लिए अब हमें टीवी सर्किट में जो साउंड आईसी है इसका सप्लाई वोल्टेज चेक करना होगा, वो सप्लाई वोल्टेज ठीक है क्या नहीं। तो पहले हमें देख लेते हैं, ये है इसका साउंड आईसी, साउंड सेक्शन। इस आईसी का सप्लाई वोल्टेज हमें चेक करके देखना होगा। तो इसको थोड़ा सा उल्टा करना होगा और उसके बाद हमें इसका वोल्टेज चेक करना होगा। तो इसलिए इस साउंड सेक्शन का वोल्टेज चेक करना ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे सप्लाई वोल्टेज ना मिलने से ये साउंड आईसी काम नहीं करेगा और साउंड आईसी ख़राब होने से भी काम नहीं करेगा। तो साउंड कैसे मिलेगा। तो फिर वोल्टेज चेक करने के लिए मीटर का जो ब्लैक पोर्ट है इसको पिक्चर ट्यूब के ग्राउंड के साथ ऐसे रखना होगा। और अब मैं सर्किट बोर्ड का सप्लाई वोल्टेज चेक कर सकते हैं आसानी से। और ये है हमारा ईएसटी का सप्लाई 120 वोल्टेज का आसपास रहते हैं, वो ओके है। और यहाँ से हमारा साउंड सेक्शन के लिए आता है सप्लाई वोल्टेज, यहाँ पे यहाँ से यहाँ पे 15 वोल्टेज, वो ओके है। तो फिर नॉर्मल टीवी में 12 वोल्ट सप्लाई ज़्यादातर रहते हैं साउंड सेक्शन में, और अल्ट्रा स्लिम टीवी में 14-15 वोल्टेज के आसपास रहते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा रहते हैं। तो ये तो अल्ट्रा स्लिम टीवी है इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा है वोल्टेज, ऐसी ही रहती है अल्ट्रा स्लिम टीवी में। तो वोल्टेज ओके है यहाँ पे जो सप्लाई हमें मिल रहा है। तो आप देख सकते हैं साउंड सेक्शन का वोल्टेज 15 वोल्टेज। तो फ्रेंड यहाँ पे साउंड सेक्शन का सप्लाई वोल्टेज ओके है। उसके बाद हमें जो चेक करना होगा साउंड सेक्शन का आईसी और कैपेसिटर, यही चीज़ ख़राब होने से भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकते हैं। तो फ्रेंड इस कंडीशन में हमें आईसी चेंज करके देखना होगा। तो फ्रेंड उससे पहले हमें कुछ कैपेसिटर चेंज करना होगा। यहाँ पे कैपेसिटर ख़राब लगता है, थोड़ा सा जल गया। 2 कैपेसिटर है जो फूला हुआ जल गया, तो इसको चेंज करके देखना होगा। ये कैपेसिटर ख़राब हो गया, तो चलिए पहले इसको चेंज करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे कैपेसिटर के बारे में एक बात ज़रूर याद रखें, जब भी आप सर्किट में देखें कैपेसिटर फुला हुआ थोड़ा सा जल गया, तो आपको समझना होगा कैपेसिटर बिल्कुल ख़राब हो चुकी है, वो कोई काम का नहीं है। तो इस कंडीशन में कैपेसिटर चेंज करना ही ज़रूरत है, अच्छा है। तो चलिए इसको सर्किट से निकाल लेते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पे ये दो जो कैपेसिटर है जो फूल गया, इसको मैंने सर्किट से निकाल लिया। जैसे इसका वैल्यू है 2200 25 वोल्ट का, और यहाँ पे 470 25 वोल्ट का। ये दो कैपेसिटर फूला हुआ। तो ये दोनों कैपेसिटर हमें चेंज करके देखना होगा सबसे पहले। तो फिर चलिए ये दोनों कैपेसिटर नया लगा कर देखते हैं ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा क्या नहीं। तो इसको पहले लगा देते हैं। तो फिर सर्किट में नया कैपेसिटर लगाने के बाद फिर से एक बार टीवी का पावर ऑन करके देखना होगा जो हमारा साउंड का प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ क्या नहीं। अगर नहीं हुआ तो हमें आईसी चेंज करना पड़ेगा, और हो गया तो कोई बात नहीं है। तो चलिए देखते टीवी का पावर ऑन करके। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं हमारा टीवी का जो साउंड प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो गया कैपेसिटर चेंज करने से, क्योंकि कैपेसिटर फूल गया, जल गया और डैमेज थी, इसीलिए कैपेसिटर की वजह से प्रॉब्लम हुआ था। तो अब बिल्कुल ओके है। थैंक यू दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए, और अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह वीडियो मैं हर तरह लाता रहता हूँ।